जब आ रहा हो आलस, कुछ ना बनाने का मन करे, तो सारी सब्जियों को, चावल को बस एक साथ एक कुकर में डाल दीजिए, बन के तैयार हो जाएगी। आप इसे तहरी कुछ भी बोल सकते हैं, खिचड़ी कुछ भी बोल सकते हैं। ठंडी में तो बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। अभी तो मटर मैंने वाले नहीं डाली थी, फ्रोज़न मटर डाली थी, लेकिन तब भी बहुत अच्छी बनी थी। देख सकते हैं कितना देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में बहुत ही अच्छा था। इसमें दाल और चावल का भी यूज़ है। मैंने 1 कप दाल लिया है और 2 कप चावल लिया है। 1 कप दाल 2 कप चावल, दोनों चीज़ों को हम धुल के रख देंगे। सबसे पहले दाल चावल को धुल के रखेंगे, थोड़ा सोक्ड रहता है तो ये अच्छे से और ही अच्छा मतलब उसका वो होता है। उसको हम साइड में रख देंगे। अब हम सब्जी की कटिंग करेंगे। 1 आलू लिया है, ज़्यादा नहीं लेना है, बस इसमें बस थोड़ा ही सब लेना है। और तीखा जैसे ही आपको रखना है। मैं थोड़ा तीखा पसंद था, इसीलिए मैंने 6-7 के करीब मिर्च ले लिया है। उसको भी हम कट कर लेंगे, सब उसमें मिक्स हो जाएगा, इसलिए मैंने बहुत पतला नहीं कट किया है, मोटा मोटा ही कट किया है। इसको हम कट कर लेंगे अच्छे से, सब धीरे धीरे सारी सब्जियों को कट कर लेंगे। अब हम टमाटर डाल लेंगे। मेरे पास ज़्यादा सब्जियां नहीं थी, बस मटर था, आलू, यही डाल देंगे। ठंडी में तो बहुत सारी सब्जियां आती हैं, गोभी और फिर गाजर, सारी सब्जियों को डाल के बनाइए। इसमें ख़राब था तो निकाल देंगे। टमाटर को भी कट करके कर लेंगे। टमाटर को हम थोड़ा सा चॉपर में डाल के चॉप कर लेंगे, बारीक हो जाएगा। उसको हम अच्छे से चॉप करके साइड में रख लेंगे। और मटर एकदम जम चुका है, फ्रोज़न मटर है। 200 ग्राम के करीब मटर है। फूट नहीं रहा था तो मैंने इसमें पानी डाल के रख दिया कि मेरी मतलब सब्जियों को भूनने तक ये अच्छे से पिघल जाएगा। अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया। और इसमें एक बात और है कि इसमें मैंने लहसुन प्याज का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। जिस दिन आपका लहसुन प्याज खाने का मन नहीं हो, या जो भी दिन होता है कि किसी किसी दिन कोई कोई नहीं खाता, करी पत्ता डाला है। धनिया पत्ता मैंने पहले से ही काट के रख लिया। सब सब्जियों के साथ मैंने धनिया पत्ता भी कट करके रख लिया था साइड में। बिना लहसुन प्याज का है, आप कभी भी बना सकते हैं, जिस दिन ही मन हो। कोई फास्ट रहता है तो शाम को, बहुत सारे फास्ट में सब खाना खाते हैं, तो शाम को आसानी से यही बनाइए। एक बर्तन में अब मन भर के खाइए, पेट भर के खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। बस ऑयल डाला, जीरा और अदरक, मिर्च, सब चीज़ों को डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे थोड़ा। मिर्च को अच्छे से, मिर्च का कच्चापन दूर हो जाना चाहिए। इसमें पूरा खड़ा खड़ा दिखता है तो थोड़ा कम अच्छा लगता है। करी पत्ता को मैंने काट के डाल दिया था, पत्ती थोड़ी बड़ी बड़ी थी। आलू डाल देंगे, आलू को भी अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे। इसके बाद थोड़ा सा आलू हो जाएगा तो हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से सब मिक्स हो जाने के बाद मटर डाल देंगे, हल्दी ये डाल देंगे, मसाला डाल देंगे। मसाला मैंने ज़्यादा नहीं डाला है, थोड़ा ही डाला है। मसाला स्किप भी कर सकते हैं आप लोग, गरम मसाला है। ऐसे ही ठंडी में आप इसमें पालक डालिए, थोड़ा सा गाजर डालिए, बहुत ही अच्छा लगता है जब सब्जियां सारी रहती हैं। थोड़ा सा हम ढक के, पानी रिलीज़ हो जाएगा तो उसको हम अच्छे से भून लेंगे, सबका कच्चापन हर दूर हो जाएगा। थोड़ा सा भुनना सही रहता है, इसमें टेस्ट अच्छा आ जाता है। चावल डाल देंगे, दाल डाल देंगे,
चीज़ों को अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे। सबको मिक्स करके इसमें मैंने गैस को भी मतलब लो फ्लेम पे किया है, नीचे से पकड़े नहीं तो जल जाएगा। नमक डाल देंगे, नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करके अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स करके थोड़ा सा भून लेंगे। पानी, नमक डालने के बाद थोड़ा पानी छोड़ता है। भुनने के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। मैंने 3 गिलास के करीब पानी लिया है। 2 गिलास देखा आपने, मैंने 1 गिलास और डाला था। सीटी आ जाएगी, बस 1 विसल तक लाना है। और 1 आ जाएगा, फिर उसके बाद थोड़ा सा छोड़ के बंद करना है। दूसरी सीटी आनी नहीं चाहिए। खोलेंगे, देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। धनिया पत्ता डाल देंगे। फिर उसे गर्मा गर्म कुछ भी आपके पास सलाद हो, मेरे पास खीरा था, मैंने खीरे के साथ सर्व किया था। खाने में बहुत ही टेस्टी था। प्रोटीन रिच। खाइए, एंजॉय कीजिए। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करिए। धन्यवाद।